तो इधर फिलीपींस के राष्ट्रपति रोड्रिगो दुतर्ते अपने ऊट-पटांग बयानों लई अक्सर चर्चा विच आए रहिंदे ने, पर इस बार उन्होंने एक अजीब जिहे हुक्म ने उन्होंने विशेष चर्चा का हिस्सा बना दिता है। राष्ट्रपति के हुक्म ते फिलीपींस के कागायन सूबे विच 76 लग्जरी गड्डियां अते मोटरसाइकिलों ते बुलडोजर चला दिता गया। इन्हां वाहनां की कीमत $55 लाख सी ते हैरानी की गल है कि जदों इन्हां वाहनां नूं नष्ट किया जा रहा सी तां उस समय राष्ट्रपति भी उत्थे मौजूद सन। राष्ट्रपति के इस हुक्म नूं भ्रिष्टाचार अते आपराधिक सरगर्मियां विरुद्ध सख्त नीति के तौर पर देखा जा रहा है। यह वाहन उन्हां 800 वाहनां का हिस्सा सन जिन्हां नूं फिलीपींस विच गैर कानूनी ढंग नाल लिआंदा गया सी।